हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छा हूँ। और आज हम करवाने जा रहे हैं सर्विस अपनी गाड़ी की। मेरे साथ मेरा दोस्त जा रहा है। ये रहा अरसलान भाई। क्या कर रहे हो इसमें? सर्विस कराने जाएंगे। इसमें बहुत कमी है, आपको बताएंगे क्या क्या होने वाला है गाड़ी के अंदर, और इसमें रिव्यू भी देंगे, आगे देंगे। पहले सर्विस करा लें, अभी तो बहुत कमी है गाड़ी में, क्योंकि एवरेज भी नहीं दे रही गाड़ी, टायर भी आवाज़ कर रहा है नई गाड़ी का। कंपनी में कंप्लेंट भी करनी है कि क्या है, इतनी महंगी गाड़ी लिए तो किस लिए लिए, क्या ये कमियाँ झेलेंगे क्या हम कंपनी की, इसलिए आपको रिव्यू देंगे कंपनी जाके। और देखो, मैं एक चीज़ दिखाता हूँ आप लोगों को। देखो, जलने वाले माशाल्लाह मेरे किलो के हिसाब से हैं। देखो, ये भाई मेरी पार्किंग में ही तोड़ी गई है गाड़ी। और मतलब अच्छी खासी नई गाड़ी लेकर आया था, 2-3 दिन हुए थे, गाड़ी तोड़ दी गई और पता नहीं किसने तोड़ी किसने नहीं। लेकिन अब हम करवाने जा रहे हैं सर्विस अपनी गाड़ी की और मिलते हैं आपसे कैमरे के सेटअप पे। तो भाई आ चुके हैं हम अपने सेटअप पर और स्टार्ट करते हैं। वालेकुम सलाम। अरे चाचा, अभी तो फिलहाल हम खुद जा रहे हैं, बाद में मिलेंगे इंशाल्लाह आपसे। चलो भाई स्टार्ट करते हैं। और गाड़ी इस टाइम बहुत ख़राब चल रही है और बहुत ही ख़राब चल रही है, क्योंकि मुझे नहीं पता था इसमें इतनी खराबी है। मैंने नई की नई गाड़ी ली थी, लेकिन इसका टायर भी पता नहीं क्यों एक दो दिन में हवा निकल जाती है खुद ब खुद। पूरी मैंने इसमें बहुत बार हवा डलवा चुका हूँ, कंपनी वाले ने बताया भी नहीं कि हाँ भी इसका टायर खराब है क्या नहीं। मैं पैसे दे दी मुझे, और अभी बहुत जल्दी गाड़ी चल रही है। मैं सोच रहा जल्दी सर्विस करवानी है, लेकिन मुझे टाइम भी नहीं मिला सर्विस करवाने का। अब जा रहे हैं हम 870 पे सर्विस करवाने। इधर से चलते हैं, हम काफी लेट हो चुके हैं, वैसे भी नमाज वमाज पढ़कर हम निकले हैं। तो भाई एवरेज इसका बहुत खराब हो चुका है, बहुत ही खराब। मतलब जब तक ठीक था तो ठीक था कि हाँ जी 20-25 का दे रही थी, अब तो पता भी नहीं 20-25 का दे रही है या नहीं दे रही है। कितने भी डलवाओ भर दिन गायब हो जाता है एकदम। तेल तो हमारे साइड से डलेगा। ओके ब्लैक वाले भाई आ गए। पापा की तरह अलग हम डलवाते हैं पहले तेल गाड़ी में। और ये चेक करो वो बंदे कहते हैं भाई ये चेक करो, ये चेक करो भाई, क्या चेक करो, क्या चेक करवा रहा है बता दो। अब एकदम ही ऑटो सामने आते मैंने बोला ये चेक करो। ये रूल है वाले रूल। तो पहले बंदे मॉडिफिकेशन दिखाते थे, अपनी बाइक दिखाते थे, ऐसे बाइक ऐसे लगेगा, बंदे कहते ये चेक करो, ये चेक करो। चलो यार पहले डलवाते हैं तेल से। असलम भाई पावर वाला है। ओके, हमें नहीं पता था। अरे क्यों खुल रही है भाई, टंकी क्या होगा खुल गई। 500 का डाल दो, फीड करें। हाँ डाले तो सही, रोक लीजिए क्या? जाने दो, तुम्हें डालोगे ध्यान रखना, फिर पैसे तुम्हें दोगे। तेरा जाने दो भाई, पैसे तुम्हें दोगे। अब तो बिल्कुल परफेक्ट डाला 500 का। हाँ हम हमसे नहीं ले रहे हो। वैसे लोग कहते हैं बिना फीड के अंदर पर बहुत सारे होते हैं, झूठ है करना पड़ता है। छोटे तो सवासी देंगे, बस पहले ब्लॉक 95 जब सवासी देता हूँ तुझे। यार अब असलाम भाई ले भाई हो चुका अपना तेल। और एक तो हेलमेट लगा कर यार इसको गर्मी लगती है, लेकिन सेफ्टी से तो चलना पड़ता ही है। सेफ्टी से नहीं चलेंगे तो पहले तो अपनी परेशानी है, या कोई चोट वोट लग जाए, फिर अगर अपने चोट भी लगे तो पुलिस वाले पैसे की चोट लगवा देते हैं। मेरी गाड़ी की कंडीशन देखो भाई, क्या कंडीशन नहीं पड़ी, कितनी जल्दी नहीं पड़ी मेरी गाड़ी। अब हम सीधे से लेना है। हाँ इधर से कहाँ पूछा तुमने उससे? झिलमिल मिल के चल। यही तो मैं कह रहा हूँ। ये ब्लैक वाले भाई पूरा बैग जेल पैक करके ले आ रहे हैं। तो बंदा सोच के यार क्या क्या करता है देखो।
हमारा बाइक का शौक है, हम बाइक राइडिंग करते हैं। इतने साफ, इतने लो, और ये बेकार। मैं गली भूल चुका हूँ सर्विस सेंटर के। मुझे खुद से याद नहीं कौन सी गली थी, शायद ये वाली। हाँ भाई, ये वाली थी, वो दिख गया ऑरेंज ऑरेंज। ऑरेंज KTM का शोरूम दूर से दिख गया था, गलत नहीं। भाई आ चुके हैं हम सर्विस सेंटर। यहाँ लग रही है गाड़ी, ये रही। चलो पूछो, सर्विस करवानी है, पहली सर्विस है यार। ये तो पहली सर्विस पे सीन कर रहे हैं ये। कैसे करें अब? चलो तो फिर हम इंतजार करेंगे, और क्या कितने बजे तक मिल जाएगी सब? चलो अभी देखते हैं ट्राई करके। यहाँ देखो क्या हालत हुई पड़ी गाड़ियों की। ये रही RC 200, बंदे फुल तोड़ ताड़ के लेकर आते हैं। ये खड़ी, ये पुरानी गाड़ी खड़ी सारी, मतलब हैं तो सारी नई, पुरानी कर रखी है, सर्विस सेंटर है। ये खड़ी, क्या हुआ? मेरा दूँ? अब देखते हैं क्या बात होती क्या नहीं। लेट हो चुके हैं हम बहुत, और फिर भी बंदा कह रहा है कि शाम को गाड़ी देंगे। अब देखते हैं, ये गाड़ी शाम तक देते हैं, अभी दे देंगे हाथों हाथ। क्या हो गया, क्या हो गया? मैं पहली बार गाड़ी ले गया, पहली बार ले गया। मेरे पास इससे पहले CBR 250। क्या हो गया बाबू? 250 भी लेके अभी देखी है मैंने। 500 किलोमीटर में मेरे भाई कहीं नहीं होती। हम बैठ गए हैं KTM के ऑफिस में, और अरसलान भाई अभी तक गुस्सा है। तो आएगा नहीं यार उससे भाई 300 रुपये लेना, और 6-7 बार यूज होता है चेन का। वो 500 रुपये का कुल आता है, वो 300 रुपये का ले रहे हैं वो एक झटके के, और 2-3 बार ही यूज, 5 बार यूज होता है वो, और खाली वो एक बार यूज करके देंगे। 300 रुपये और इंजन ऑयल कितने का था? 1400-1500 रुपये का। 50 रुपये का, और यहाँ दे रहे हैं 1400-1500 रुपये का। अभी तो ये खाली पैसे बताए, GST देखना। GST लगेगी। GST लगेगी। और हमसे कह रहे हैं कि देखो भाई 200 वाली AC में बैठ जाओ, और यहाँ कटते रहो बैठ के। यहाँ अपना चूतिया करते रहो, AC के मजे लो। बस जैसे हम कहते हैं ना, सिनेमैटिक के मजे लो, ऐसी AC के मजे लो। इतने जाहिल है, वो भी नहीं रखता सही से। अभी तो 2-3 बंदे भाई वापसी भी चले गए अपनी गाड़ी ले लेकर, कि भाई हमें नहीं करवानी सर्विस सेंटर अच्छा नहीं है, कभी मत आना झील मिल, कभी भी झील मिल में कभी मत आना, कभी भी मत आना, मैं तो कह रहा हूँ। और सबसे मेन बात, KTM मत लेना, ले नहीं मत, वरना रोगे पछताओगे बहुत ज्यादा। गाड़ी धुल रही है, पता नहीं भाई पानी कहाँ मार रहा है, कहाँ दर्द हो रहा होगा गाड़ी को, पता नहीं। आप बताएं अपना एक्सपीरियंस। यहाँ दर्द हो रहा मेरे तो फिलहाल, इनके तो यहाँ दर्द हो रहा है, गाड़ी के पता नहीं कहाँ दर्द हो रहा है। पैसा जो जा रहा है ना, किलो के हिसाब से जा रहा है, पैसा किलो के हिसाब से जा रहा है। अभी तो GST भी लेंगे बेटा 18%। गाड़ी की सर्विस चल रही है, ये भाई ने ऑयल निकाला है, चेक करिए गाड़ी। देखते हैं, अभी ऑयल डालेंगे गाड़ी के अंदर। सर्विस चल रही है। ये देखो भाई, अपनी धन्नो चमक गई है, और सर्विस हो रही है इसकी लगातार, चेकिंग चल रही है इसकी। तो इस बंदे को देखो, ये जहाँ भी जाता है ना भीख जरूर मांगता है। कभी चाय नहीं रहता, चाय पी के गुजारा कर सकते हैं ना। चाय पी रहा है खड़े होकर, चलेंगे ना। हाँ रेस्टोरेंट में जाएगा। 150 रुपये देगा तेरी गाड़ी का। हाँ क्या? देखो भाई, और ये कह रहे हैं, हमने कह दिया अगली बार चेंज करवाएंगे।
और सर्विस हो चुकी है अपनी गाड़ी की बस थोड़ी बहुत। भाई हमारे साथ सर्विस सेंटर में मिले हैं और इनकी गाड़ी है ड्यूक 200। हाँ भाई क्या परेशानी गाड़ी में? भाई तो मैं अपनी पड़ी है यहाँ पे। ये बंदा बहुत परेशान है मतलब अपनी गाड़ी को लेकर कि हाँ भाई मेरी गाड़ी में ये दिक्कत है और मतलब 200 ले ली है लेकिन भाई खर्चा झेल रहा बंदा, हाथी पाला है, खर्चा भी झेलना पड़ेगा। लगी पड़ी है भाई, बढ़िया वाली। पहली सर्विस है भाई की गाड़ी की। ये है कि भाई सैलरी जो आती है ना हाँ तो 70% ये लेते हैं, लुगाई से ज्यादा खा रही है। लुगाई से ज्यादा खा रही है, सही बात, बिल्कुल सही बोला। इतनी तो बीवी नहीं लेती जितना ये ले रही है हकीकत बात भाई। इसका धुलवाने का खर्चा, हाँ। तेल का खर्चा, ऑयल का खर्चा, हाँ, हर तीसरे दिन कहेगी मुझे नहलाओ। नहलाओ अरे यार मैं चौथे दिन आता हूँ तो तू तीसरे दिन कैसे डालेगी? भाई बंदा मतलब बिल्कुल ही अलग है बंदा। और दूसरे तीसरे दिन कहते हैं कि मुझे पानी पिलाओ, पानी पिलाओ, तेल पिलाओ, भाई, भाई, तेल तेल पिलाओ, सबसे बड़ी बात। इसे तो हम भूल गए। तेल को तो भूल गए हम। हर चौथे दिन, तीसरे दिन हर चाहिए। तीसरे दिन तेल। कितने कितने का चाहिए? भाई टंकी फुल सीधा, टंकी हम फुल तो सीधा। मांगती नहीं है। 100-200 का चलेगा नहीं। 100-200 में तो डंडा नहीं उठाएगी। डंडा नहीं उठाएगी। तो भाई हमारी गाड़ी की सर्विस पूरी हो चुकी है और अब हम निकल रहे हैं अपनी गाड़ी को लेकर। अब हम देखेंगे हमारी गाड़ी में क्या क्या कमी बची है या क्या क्या ख़त्म हो चुकी है। यहाँ बहुत देर लगी सर्विस करवाने में, वैसे 6 बजे का टाइम दिया था लेकिन टाइम भी ख़त्म हो चुका है। ये बंदे अब भी टेस्ट ड्राइव ले रहे हैं। हाँ भाई अब कौन गया टेस्ट ड्राइव लेने? अब कैसे KTM चौथा बंदा भाई को दिला के रहनी है भाई, ये लाएगा। इस बंदे ने कसम खा ली है कि आगे, अपने आगे, दोस्त आगे, को क्या नाम है मैं KTM दिलाऊंगा। वो बंदा देखो उधर से आ रहा है KTM चलाता हुआ, ये देखो बंदा। अब नहीं भाई लेनी है, दिल पे आ गई बंदे की गाड़ी। लेनी है। देखो भाई लेनी बंदा। अपनी गाड़ी देखो भाई बता सर्विस दिल करवाने मत के की। बाद दिल मत की है, लड़ाई हुई पड़ी यहाँ पर। कह रहा भाइयों के पास है तो बहुत है। हाँ बहुत नहीं है यार, बंदे के पास। भाई चौथा बंदा भी होना चाहिए। तुम्हारे पास भी होनी चाहिए। हाँ भाई पिकअप वाला मामला, पिकअप वाला मामला नहीं है ऐसा कुछ खास करके। ये तो है, बाद में जो पंच आना चाहिए वो नहीं बात है। देखो भाई अपनी गाड़ी का लग गई भाई ये लुक बात अलग फिर ही आ से रहा पूरी। है। बट बाइक का लुक बहुत है। पूरी गाड़ी का लुक बहुत जानदार आ रहा है अपनी गाड़ी का। धुला के दे दिया बाकायदा। ये देखो बंदा इस बंदे का गाड़ी पर दिला चुका है पूरा कि भाई मैं लूँगा इसे, है भाई। भाई अब मैं BMW पे अपग्रेड होऊंगा। BMW पे चलो भाई, ऊपर वाला तुम्हारी जायज़ तमन्ना पूरी करे। क्या तो गाड़ी है BMW भाई। ये मॉडल ला लो, ब्रांड ये ला कितना गंद करी है भाई, देखो ये क्या कर रखा है। ये मीटर के आगे वो कितने लगाया कपड़ा यार, लुक पूरा खराब कर रहे हो तुम। अब भाई हम निकलते हैं यहाँ से, भाइयों से भी मिलते हैं। चलो भाई आप सब मिलके बहुत अच्छा लगा, मिलेंगे बाद में भाई। ठीक है भाई मिलेंगे बाद में। तो अब देखते हैं बिल्कुल कैमरे के सेटअप पे मिलते हैं। भाई अपनी गाड़ी पे हम आ चुके हैं और चलते हैं अब जल्दी। वैसे तो देखेंगे हमारी गाड़ी की सर्विस हो चुकी है, बाकी आप देख ही सकते हो हमारे धन में कितनी चमक रही कितनी नहीं। अब इस गाड़ी की स्पीड भी देखते हैं, मतलब बहुत बदलाव आया है गाड़ी में, बहुत ही बदलाव आया है गाड़ी में। पिकअप भी भाई वापसी खुल गया है जैसा नई की नई गाड़ी थी। बाकी वो 2 बंदे मिले, बंदे खुश हो गए कि भाई गाड़ी बहुत प्यारी है आपकी। हाँ भाई ऐसे ही बने रहें हमारे साथ में, जुड़े रहें, और क्या चाहिए भाई। बस आप लोगों का प्यार तो ही चाहिए मुझे, और कुछ नहीं चाहिए मुझे, बस प्यार चाहिए आप सबका। भाई गाड़ी बहुत प्यारी चल रही है।
उम्मीद करूँगा, आशा करूँगा आप सबको मेरा व्लॉग बहुत पसंद आया होगा और आप सब मेरे साथ ऐसे जुड़े रहें। मैं और अच्छे व्लॉग लेकर आने वाला हूँ। पहले मैं अपना माइक सही लेकर आऊँगा क्योंकि मेरे माइक में बहुत आवाज़ आ रही है। फिलहाल मैं व्लॉग डाल नहीं रहा था, ये भी बस मैंने ऐसे ही बना दिया क्योंकि मेरी गाड़ी की सर्विस होनी थी। मैं कहा शायद चलो एक कंटेंट यहाँ का भी मिल जाएगा। अगर चैनल मुझे अबे यार मैं क्या क्या बोल रहा हूँ, अगर मुझे क्या नाम है देखना ही है आप सबको बने रहना मेरे साथ, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करें और ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो शेयर करें। चलो जब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।